get so strong in the Hello everyone and welcome back to channel. I hope you guys are doing absolutely fine. So this is chapter number 22, chemical control and coordination. हम दो क्लास डिस्कस कर चुके थे, ठीक है. सो फर्स्ट टू क्लासेस वर अ बिट लॉन्गर देन एक्सपेक्टेड. सो आई एम ट्राइंग टू कीप दिस वीडियो एज शॉर्ट एज पॉसिबल, बट आई हैव टू कवर द होल सिलेबस. सो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आए, ठीक है. सो हम लास्ट क्लास में पैराथायराइड ग्लैंड हम डिस्कस कर चुके थे एंड हमने थायराइड ग्लैंड भी डिस्कस कर लिया था. और थायराइड ग्लैंड तब एक्शन में आता है जब बॉडी में यू नो कैल्शियम लेवल ज़्यादा हाई हो, तो TCT रिलीज करता है. थायराइड ग्लैंड रिलीज TCT दैट इज़ एंटागनोस्टिक टू द PTH दैट इज़ कॉलेप्स हार्मोन और पैराथायराइड हार्मोन. सो वट आर द एक्शंस ऑफ दीज टू हार्मोन्स, सो लेट्स रिकॉल देम. सो दीज टू हार्मोन्स वर्क्स अपोजिट टू ईच अदर. Let's take PTH. PTH causes a dissolution or demineralization of bone and causes the absorption of the calcium and reabsorption absorption of the calcium from the GIT and then reabsorption of the calcium from the CT that is collecting duct, yeah, and the DCT that is the nephrons, that the last part of the nephrons. So that's all about the PTH, and it causes the increase in the calcium in the body fluids. So talking about the TCT released by the thyroid gland causes the stops the demineralization of the bones, dissolution of the bones, and stops the absorption of the calcium and stops the reabsorption of the calcium from the DCT and CT. So the one point that may be aapko confuse kare. So the माइनर पॉइंट इज जिसमें बहुत बच्चे कन्फ्यूज हो जाते हैं, कैल्शियम GIT से रीअब्सॉर्ब होता है या फिर अब्सॉर्ब होता है, तो ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है. सो GIT से कैल्शियम एब्जॉर्ब होता है एंड DCT एंड योर कलेक्टिंग डक्ट से वहाँ से रीअब्सॉर्ब होता है. सो कुछ चीज़ें जो रीअब्सॉर्प्शन का क्या मतलब हुआ, जो चीज़ अब्जॉर्ब ना हो पाई. So absorption from the GIT, which is the leftover part of which is not absorbed by the GIT, is reabsorbed at the DCT and CT. So this is the kahani. This is all your story of the PTH and TCT. And one more thing, the PTH is hypercalcemic, that increases the calcium in the body fluids, and hypophosphormic, that decreases the phosphate concentration in your body. And also the TCT is not any phosphemic. You cannot say if the PTH is increasing the calcium concentration and decreasing the phosphate concentration. Yes, the TCT is decreasing the calcium concentration, but it has no effect on the phosphate concentration. So coming back to third lecture. So my name is Vinakar and you are watching my channel. So let's talk about the disorders of the parathyroid gland. So first disorder that we are going to discuss is over secretion of the PTH. What if the PTH over secretes? So the first condition is, you know, PTH जब भी over secrete होता है तो calcium की concentration बढ़ जाती है. और वो कैसे calcium की concentration बढ़ाता है, तो calcium की concentration बढ़ाता है और dissolution और demineralization of bones से. तो जब भी bones में क्या है, mineral, और जो कि bone की density बढ़ाते हैं. अगर आप किसी चीज़ से कुछ चीज़ें निकालता रहूँ तो उस चीज़ की डेंसिटी कम होती रहेगी. सो PTH causes the demineralization of the bone, which means it removes the minerals from the bones. So if I take minerals from the bone, that means I am decreasing the bone density of the bones. Yes. So over secretion of PTH में एक कंडीशन होती है जिसको बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस. It is a condition and which says decrease in bone density due to the increased demineralization leading to the weakening of bone and increased chance of the fracture. So agar kisi bone se agar hum calcium nikale ja rahe hain, kaise hum demineralization or dissolution, kisi cheez ko aap gala kar usme se aap calcium nikal rahe ho, to wo cheez fragile ho jayegi, wo cheez tootne ke zyada prone ho jayegi. So उसी में बोला है कि इंक्रीज द डीमिनरलाइजेशन बिकॉज PTH कॉजेज द डीमिनरलाइजेशन ऑफ बोन्स
and if demineralization occurs, then it leads to the weakening of bones and causes the chance. If the आपने सोचा होगा जो हमारे घर में जो बूढ़े लोग होते हैं या किसी के घर में भी बूढ़े लोग होते हैं 70-80 ईयर्स में, उनको अगर गिर जाते हैं तो उनके फ्रैक्चर बहुत जल्दी हो जाता है. अगर आप बाथरूम में गिरो, आप 18-20 साल के हो गए या जो भी आपकी एज होगी, सो देर इज़ वेरी लेस चांस कि अगर आपको फ्रैक्चर हो जाए. बट यही अगर आप में आपकी दादी या परदादी या जो भी नानी नानी जो भी किसी को मैं ले आऊँ या अपनी दादी जिनको भी ले आऊँ मैं जिनकी एज ज़्यादा है, अगर वो गिर जाएँ तो देर आर हायर चांस ऑफ फ्रैक्चर टू देम बिकॉज देर बोन डेंसिटी इज़ वेरी लो. द बोन इज़ वेरी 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 वीक एज़ कम्पेयर टू आर्स. सो ओवर सिक्रीशन ऑफ द पी टी एच कॉज द ऑस्टियो नेमा कंडीशन कॉज ऑस्टियोपोरोसिस. यू हैव टू रिमेंबर दिस कंडीशन. इट इज़ ऑल्सो गिवन इन द एन सी ई आर टी. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस ऑस्टियोपोरोसिस. इट इज़ अ कंडीशन बाय द ओवर सिक्रीशन ऑफ द पी टी एच. सो ओवर सिक्रीशन ऑफ द पी टी एच ऑस्टियोपोरोसिस डिक्रीज इन द बोन डेंसिटी ड्यू टू द इंक्रीज डिमिनरलाइजेशन ऑफ द बोन लीडिंग टू द वीकनिंग ऑफ द बोन इंक्रीज चांस ऑफ द फ्रैक्चर. सो लेट्स से दिस इज अ बोन. इफ आई एम ड्रॉइंग विद द रेड पेन, दिस इज अ नॉर्मल बोन. आई एम ड्रॉइंग विद अ रेड पेन एंड दिस इज अ बोन आफ्टर द ऑस्टियोपोरोसिस. सो देर आर पिट्स फॉर्मेशन सो लाइक दिस. Can you say this is like this is a pit? If you can see this dotted lines are pits. So if हमारी body में rule होता है, कोई जाता है तो कोई आता है, तो किसी भी चीज़ जो empty space है तो उसमें कुछ ना कुछ चीज़ें भरना start हो जाती हैं. So there is a protein called collagen protein. So collagen protein starts filling in the pits. So I'm drawing again with the red. So this is collagen protein. This is red is collagen protein. Collagen protein. Understand? So yes, the next point is osteitis fibrosa cystica is another condition regarding the bones, which says the deposition of the collagen protein or collagen fiber in the pits formed in the bone during the osteoporosis. Students, in the osteoporosis there is pits formation. So you can also write there is pits formation. Pit formation is also observed. Pit formation. Because ये एक सीधी बोन है, अगर मैं इससे मिनरल निकालता रहूँगा किसी एक जगह से तो उसमें एक पिट आ जाएगी ना, गड्ढा सा आ जाएगा. सो उस गड्ढे को कोलेजन फाइबर्स रिप्लेस करते हैं. And if you aware of that collagen fiber has inelastic nature and they are very hard and inelastic nature, so they limit the movement. So osteitis fibrosa cystica is a condition. So you have to remember only this: osteitis fibrosa cystica is a condition in which there is pits formed in the osteoporosis. In those pits, the collagen fiber get deposited. So this is the condition, osteitis fibrosa cystica. So let's talk, we have discussed about the hyper secretion of the PTH. Now contrast to this, let's discuss the hyposecretion of the PTH. So hyposecretion of the PTH, hypo means low and hyper means high. So hyposecretion of the PTH causes the tetany condition, you have to remember. So tetany, it is not tetanus, it is tetany. Students, in the tetany there is sustained muscle contraction without the relaxation phase, because if you are aware of the chapter location and movement, so in that chapter you must know that calcium ion must come to for the relaxation phase. कैल्शियम आयन जब तक नहीं आएगा तब तक रिलैक्सेशन फेज नहीं होगा. सो एंड हाइपोसिक्रेशन द पीटीएच, अगर पीटीएच नहीं है तो पीटीएच कब आता है? जब कैल्शियम की कंसंट्रेशन कम होती है तभी तो आता है ना पीटीएच. आता है ना पीटीएच तभी आता है ना, कि जब कैल्शियम की कंसंट्रेशन जब बॉडी में कम हो तभी तो डिसोल्यूशन डिमिनरलाइजेशन ऑफ बोन से कैल्शियम की लेवल बढ़ाता है. सो लाइक दैट
हाइपर सिक्रेशन द पीटीएच, अगर कैल्शियम की कंसेंट्रेशन कम है तो एक कंडीशन आ जाती है टेटनी, इट इज टी ई टी ए एन वाई टेटनी. सो इन दिस कंडीशन वट द इट इज़ द सस्टेन्ड मसल कॉन्ट्रैक्शन विदाउट द रिलैक्सेशन फेज. अब आप पूछोगे विदाउट द रिलैक्सेशन फेज इसका मतलब क्या हुआ, बिकॉज कैल्शियम आयन जो टेटनी में कम है, कैल्शियम आयन जो टेटनी कंडीशन है उसमें कैल्शियम आयन की कंसनट्रेशन बहुत कम है और कैल्शियम आयन ज़रूरी है रिलैक्सेशन फेज के लिए. तो अगर कैल्शियम आयन की कंसनट्रेशन नहीं है तो रिलैक्सेशन फेज नहीं होगा. सो मसल्स रिमेन कॉन्ट्रैक्ट, सो देर इज सस्टेन मसल कॉन्ट्रैक्शन विदाउट द रिलैक्सेशन फेज इन द टेटनी. सो यही लिखा है सस्टेन मसल कॉन्ट्रैक्शन विदाउट द रिलैक्सेशन फेज ड्यू टू द लो कैल्शियम कंसनट्रेशन इन द बॉडी फ्लूड बिकॉज पी टी एच, बिकॉज देर इज डिक्रीज इन, आई एम मेकिंग डाउनवर्ड एरो फॉर डिक्रीज, बिकॉज देर इज डिक्रीज इन लेवल्स ऑफ आई कैन से पी टी एच. सो पी टी एच डेफिशियंसी मेनली इफेक्ट द मसल्स ऑफ द हेड एंड लिम्स, सो कॉल्ड इज कॉर्पोपीडल टेटनी. सो पी टी एच की डेफिशियंसी मेनली इफेक्ट करती है जो टेटनी में जो होता है. सो टेटनी की जो मसल्स हैं बेसिकली वो किसको ज़्यादा इफेक्ट करते हैं पूरी बॉडी में, तो मसल्स ऑफ द हेड एंड द लिम्स. सो हेड एंड द लिम्स, सो हेड इज कॉर्पो एंड लिम्स आर ऑल्सो लेज पीडल. सो टेटनी इज ऑल्सो नोन एज कॉर्पोपीडल टेटनी बिकॉज जनरली इन मोस्ट ऑफ द केसेज, नॉट आई एम नॉट सेइंग इन एवरी केस बट इन मोस्ट ऑफ द केसेज द टेटनी इफेक्ट्स द मसल्स ऑफ द हेड एंड लिम्स. सो इट इज़ नोन एज द कॉर्पोपीडल टेटनी. सो मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट gland, that is pancreas. So pancreas is a mixed gland or heterocline gland. So if a compound is a mixed, which means it has both exocrine secretion as well as endocrine secretion, so mixed gland, it is called as mixed gland or heterocline gland, mix or heterocrine gland. हमने chemistry में पढ़ा होगा होमो किसी चीज़ का एक जैसा कॉम्पोजिशन होता है तो उसको होमो बोलते हैं, अलग अलग कॉम्पोजिशन होता है तो हेट्रो बोलते हैं. सो लाइक दिस पैनक्रियाज इज अ हेट्रोक्राइन ग्लैंड. सो हेट्रोक्राइन ग्लैंड और अ मिक्स ग्लैंड, ठीक है. सो ओरिजन इज एंडोडर्मल. हमने कितने ओरिजन पढ़ लिए, ओरिजन हमने पढ़ लिया थाइमस इज एंडोडर्मल. देन हमने पढ़ लिया पीनियल इज एक्टोडर्मल. देन हमने पढ़ा पैराथायरॉयड इज एंडोडर्मल. देन हमने पढ़ा थाइमस इज ऑल्सो एंडोडर्मल. देन पैराथायरॉयड देन थायरॉयड आर ऑल्सो एंडोडर्मल. सो ऑरिजन ऑफ द पैनक्रियाज इज ऑल्सो एंडोडर्मल. लोकेशन प्रेजेंट ऑन द लूप ऑफ द ड्यूडेनम. सो प्रेजेंट अपॉन द साइड ऑफ अ लूप ऑफ ड्यूडेनम. सो जैसे ड्यूडेनम ऐसे ऐसे आ रहा होता है उसकी एक लूप में पैनक्रियाज प्रेजेंट होता है. सो वहाँ पर पैनक्रियाज प्रेजेंट होता है. मिक्स ग्लैंड है, मतलब मिक्स ग्लैंड इसलिए क्योंकि एक्सोक्राइन भी है और एंडोक्राइन भी है. सो पैनक्रियाज इज अ हेट्रोक्राइन ग्लैंड और मिक्स ग्लैंड. सो एंड ऑल्सो पैनक्रियाज अ रेट्रोपेरिटोनियम. सो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ रेट्रोपेरिटोनियल. सो रेट्रोपेरिटोनियल मीन्स इट लाइज आउटसाइड द पेरिटोनियल कैविटी और इट कवर्स ऑन द इंटीरियर सरफेस ऑफ दिस ग्लैंड, ठीक है. सो द पेरिटोनियल कैविटी कवर्स ओनली द इंटीरियर सर्फेस ऑफ द ग्लैंड इज कॉल्ड एज रेट्रो पेरिटोनियल. रेट्रो मतलब पीछे से. सो इंटीरियर सर्फेस से पेरिटोनियम कैविटी सिर्फ इसको कवर करती है. दैट्स वाई इट इज कॉल्ड एज रेट्रो पेरिटोनियल ग्लैंड. सो मूविंग फॉरवर्ड द नेक्स्ट पेज ओपन. नो यस. सो पेनक्रियाज इज अ हेट्रोक्राइन ग्लैंड. सो पैनक्रियाज में क्या है 99% और 98% जो पार्ट है, जैसे अगर हमने जितने पढ़े जैसे थायमस ग्लैंड एंडोक्राइन है. एंडोक्राइन क्या हार्मोन रिलीज कर रहा है, कौन सा थायमोसिन. पीनियल ग्लैंड है, एंडोक्राइन ग्लैंड है. सो जो पैनक्रियाज है तो वो दोनों ग्लैंड है, एक एंडोडर्मल भी और एंडोडर्मल कह रहा हूँ एंडोक्राइन सॉरी फॉर माई मिस्टेक एंडोक्राइन एंड एक्सोक्राइन दोनों. सॉरी थाइमस भी एंडोक्राइन है, एंडोडर्मल नहीं. सो या एंडोडर्मल तो है वो, एंडोक्राइन की बात कर रहा हूँ मैं. सो पैनक्रियाज इज बोथ एंडोक्राइन एंड एक्सोक्राइन बट मेजॉरिटी ऑफ द
पेनक्रियाज़ जो होता है ना, मेजॉरिटी ऑफ द पेनक्रियाज़ इज़ एक्सोक्राइन। 98 से 99% पेनक्रियाज़ है वो एक्सोक्राइन है, ओनली 1 से 2% सिर्फ एंडोक्राइन है। जो एक्सोक्राइन जो पार्ट है पेनक्रियाज़ का, अगर मान लो कि 100 लोग हैं तो 99% लोग एक तरफ आ जाएं, और 1% लोग, मतलब सिर्फ एक लोग इस तरफ आ जाएं, और 99% लोग लेफ्ट साइड में आ जाएं। सो वो जो 99% लोग हैं वो उसका एक्सोक्राइन पार्ट है, जो 1% लोग हैं वो उसका एंडोक्राइन पार्ट है। तो जो एक्सोक्राइन पार्ट है उसके जो सेल्स हैं उसको हम बोलते हैं एसिनार सेल्स और एसिनी सेल्स। इट इज़ ACINI और ACINAR। सो मैं लिख देता हूँ, ACINAR एसिनार, और ACINI इट इज़ एसिनाई और एसिनार, राइट। सो एंड एंडोक्राइन के जो सेल्स हैं उनको बोलते हैं आईलेट्स। इट्स ISISLETS। बेटा इसमें एस साइलेंट है तो इसको बोलते हैं आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस। सो दीज आर द सेल्स ऑफ द एंडोक्राइन पार्ट ऑफ द पैनक्रियाज। सो एंडोक्राइन कंप्राइजेज नो मोर देन 1 to 2%। सो नेक्स्ट इज द आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस ऑल्सो कंप्राइजेज इज द सेल्स ऑफ द एंडोक्राइन रीजन, एंड इट इज इसके 4 टाइप है, अल्फा सेल्स, बीटा सेल्स, गामा और डेल्टा सेल एंड एफ सेल्स। एंड अल्फा सेल्स जो हैं एंडोक्राइन पार्ट के वो ग्लूकागॉन रिलीज करते हैं, बीटा सेल्स रिलीजेज द इंसुलिन, देन डेल्टा और गामा सेल्स रिलीजेज द सोमेटोस्टेटिन, एंड एफ सेल्स रिलीज अ लोकल हार्मोन पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड अ लोकल हार्मोन पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड। सो मूविंग टुवर्ड्स द एसिनार सेल्स विच कॉम्प्राइज 98 to 99% ऑफ द होल पैनक्रियाज। सो इट इज़ ऑल रिटन इन दिस पैनक्रियाज हेट्रोक्राइन, एक्सोक्राइन इज ऑल इज ओनली 98 to 99%। 1 मिनट, आई मस्ट रीगेन दिस ब्रश साइज बिकॉज इट इज नॉट अप टू द मार्क। या सो एक्सोक्राइन इज 98 to 99%, वाइल एंडोक्राइन कंप्राइज नो मोर देन 1 to 2%। देन एसिनार सेल्स यू कैन राइट एसिनार और एसिनार, एसिनार सेल्स, राइट। सो दिस सेल्स सिक्रीट्स द पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, सॉरी पैनक्रियाटिक जूस। सो दिस सेल्स रिलीज द पैनक्रियाटिक जूस, वाइल द एंडोक्राइन सेल्स आर कॉल्ड एज आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस। 4 टाइप्स ऑफ लैंगरहेंस, अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा एंड एफ। बेटा गामा डेल्टा एक ही बात है। सो अल्फा इज रिलीज ग्लूकागॉन, बीटा इज इंसुलिन, गामा डेल्टा इज सोमेटोस्टेटिन। मैं फंक्शंस आगे बता दूंगा। एफ सेल्स रिलीज पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड। सो मूविंग फॉरवर्ड द इंसुलिन, व्हाट इज इंसुलिन? सो मैंने आपको बताया था इंसुलिन इज अ लार्ज पॉलीपेप्टाइड हार्मोन। सो दो लार्ज पॉलीपेप्टाइड हार्मोन्स थे, एक था इंसुलिन और एक था ग्लूकागॉन। इंसुलिन इज 51 अमीनो एसिड्स एंड ग्लूकागॉन इज 29 अमीनो एसिड्स। सो टॉकिंग अबाउट द इंसुलिन इज लिखा है अ पेप्टाइड हार्मोन। सो आप इसको लिख लो लार्ज पेप्टाइड हार्मोन, आप लार्ज पेप्टाइड हार्मोन क्योंकि लार्ज की कैटेगरी में आता। सो लार्ज पेप्टाइड हार्मोन बिकॉज स्मॉल पेप्टाइड में कौन से थे? स्मॉल पेप्टाइड में ADH, एंजियोटेंसिन 1, एंजियोटेंसिन 2 ये थे स्मॉल पेप्टाइड में। सो इंसुलिन लार्ज पेप्टाइड हार्मोन, 51 अमीनो एसिड्स द इम्पॉर्टेंट पॉइंट, 51 अमीनो एसिड्स एंड ग्लूकागॉन में 29 थे। सिक्रीटेड बाय द बीटा सेल्स ऑफ द पैनक्रियाज। सो बीटा सेल्स इज मोस्ट अबंडेंट इन द आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस। सो बीटा, इसको आप रेड से मार्क कर लो, बीटा। 1 मिनट, या सो बीटा, बीटा सेल्स आर मोस्ट, बीटा सेल आर मोस्ट अबंडेंट इन द आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस। सो यू हैव टू मार्क दिस, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सो स्टार मार्क दिस, मोस्ट अबंडेंट इन द आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस इज बीटा सेल्स, बीटा सेल्स एंड इंसुलिन इज सिक्रेटेड बाय द बीटा सेल्स। यस, सो विच विच वट इज़ द वॉल्यूम ऑफ बीटा सेल्स? सो यू डोंट हैव टू रिमेंबर दिस, बट फिर भी 65% आर द वॉल्यूम, अगर किसी को जानना है तो जान लो। 65% ऑफ द अप्रॉक्सीमेशन, 65% ऑफ द आईलेट्स ऑफ लैंगरहेंस आर बीटा सेल्स। देन इंसुलिन सिक्रेटेड इन द इनएक्टिव फॉर्म कॉल्ड इज प्रो इंसुलिन।
सो इंसुलिन वेनेवर इज वेनेवर द पैनक्रियाज, पैनक्रियाज में कौन, पैनक्रियाज में एंडोक्राइन पार्ट, एंडोक्राइन पार्ट में कौन, एंडोक्राइन पार्ट में आइलेट्स ऑफ लैंगरेंस, आइलेट्स ऑफ लैंगरेंस में बॉडी आएगी, अल्फा सेल भी है, बीटा सेल भी है, गामा डेल्टा सेल भी है और एफ सेल भी है। तो बॉडी आएगी पैनक्रियाज का, क्या नहीं बीटा सेल्स रिलीज़ करते हैं, कहीं करो तो बीटा सेल्स रिलीज़ कर देंगे इंसुलिन को। तो जब बॉडी में इंसुलिन आएगा वो तो कहेगी यार ये तो प्रो इंसुलिन है, बॉडी कहेगी ये प्रो इंसुलिन क्या होता है, तो पैनक्रियास कहेगा रुको रुको मैं किसी भी चीज़ को एक्टिव फॉर्म में नहीं दूंगा। तो प्रो इंसुलिन एक इंसुलिन का इनएक्टिवेटेड इनएक्टिवेटेड फॉर्म है प्रो इंसुलिन। सो बॉडी कहेगी अब इसको एक्टिवेट कैसे करें, तो बॉडी का पैनक्रियास कहेगा देखो देखो भाई इंसुलिन की ना तीन चेन है, चेन ए, चेन बी और चेन सी। चेन ए में है 21 अमीनो एसिड, चेन सी में है 31 अमीनो एसिड एंड चेन बी में 30 अमीनो एसिड्स। तो मैं क्या करता हूँ, मैं चेन सी को रिमूव कर देता हूँ। तो चेन सी को रिमूव कर दूंगा मतलब मैं 30, जिसमें 31 अमीनो एसिड्स हैं उनको रिमूव कर देता हूँ, तो बची सिर्फ चेन ए और चेन बी मतलब 51 अमीनो एसिड्स। और यही तो तुम्हें चाहिए, इंसुलिन में 51 अमीनो एसिड्स हैं ना, मैं चेन सी को रिमूव कर देता हूँ उसमें 31 अमीनो एसिड्स हैं, और जिससे आपको इंसुलिन मिल जाएगा। सो इट इज़ अ स्टेटमेंट दैट इंसुलिन इज फॉर्म्ड आफ्टर द रिमूवल ऑफ द सी चेन ऑफ द प्रो इंसुलिन। ठीक है, सो यही लिखा हुआ, इंसुलिन इज सिक्रेटेड इन द इनएक्टिव फॉर्म दैट इज प्रो इंसुलिन। मैंने आपको बता दिया प्रो इंसुलिन विच हैज़ 82 अमीनो एसिड्स। कैसे प्रो इंसुलिन की अगर हम बात करूँ, प्रो इंसुलिन, सो प्रो इंसुलिन में ए चेन है, बी चेन है और तीन टाइप की चेन है, ए बी सी। ए में है 21, बी में है 30 और सी में है 31। अगर मैं इसको रिमूव कर दूं तो बचे क्या, 30 + 21 इज 51। ठीक है, सो इंसुलिन इज सिक्रेटेड इन इनएक्टिव इनएक्टिव फॉर्म कॉल्ड प्रो इंसुलिन विच हैज़ 82 अमीनो एसिड। सो 21 + 31 + 80 31 + 21 + 30 इज 82 82। सो इंसुलिन हैज़ प्रो इंसुलिन हैज़ 82 अमीनो एसिड्स एंड इंसुलिन इज फॉर्म आफ्टर द रिमूवल ऑफ द सी चेन फ्रॉम द प्रो इंसुलिन एंड द फॉर्मेशन ऑफ द टू डाइसल्फाइड ब्रिजेस बिटवीन द ए एंड बी चेन। सो मैं आपको बता देता हूँ डायग्राम। सो यस, सो लेट्स कंसिडर दिस इज अ प्रो इंसुलिन, आई एम टेकिंग अ प्रो इंसुलिन। प्रो इंसुलिन ये कहाँ से आया, ये किसने करा, बीटा सेल्स ऑफ आइलेट्स ऑफ लैंगोहेंस। ये कहाँ से आया बेटा, एंडोक्राइन पार्ट विच कंप्राइजेज नो मोर देन 1 to 2%। ठीक है, सो प्रो इंसुलिन, सो प्रो इंसुलिन लेट्स से इट हैज थ्री चेन्स, सो चेन ए, चेन बी एंड चेन सी। दिस इज चेन ए, दिस इज चेन सी एंड दिस इज चेन बी। चेन ए हैज़ 21 अमीनो एसिड्स, चेन सी हैज़ 31 अमीनो एसिड्स एंड चेन बी हैज़ 30 अमीनो एसिड्स। सो व्हेन द प्रो इंसुलिन गोज़ इनटू द ब्लड, सो व्हेन द ब्लड, व्हेन द प्रो इंसुलिन गोज़ इनटू द ब्लड द आफ्टर द रिमूवल ऑफ द सी चेन, रिमूवल ऑफ सी चेन दैट इज 31 अमीनो एसिड्स, वी गेट इंसुलिन चेन ए एंड चेन बी एंड बाय द फॉर्मेशन ऑफ द टू डाइसल्फाइड ब्रिजेस। सो दिस इज वन एंड दिस इज, इट इज सल्फर डाइसल्फाइड ब्रिज, डाइसल्फाइड ब्रिज एंड दिस इज इंसुलिन। सो लेट्स से लेट्स कंसिडर दिस अगेन। सो प्रो इंसुलिन हैज़ थ्री चेन्स ए बी एंड सी। ए हैज़ 21, सी हैज़ 31 एंड बी हैज़ 30। वेन द प्रो इंसुलिन, हाउ प्रो इंसुलिन कन्वर्ट्स इन टू द इंसुलिन, क्वेश्चन इज हाउ प्रो इंसुलिन कन्वर्ट्स इन टू द इंसुलिन। सो आपका आंसर होना चाहिए, प्रो इंसुलिन जब ब्लड में जाता है तो उसमें से सी चेन का रिमूवल होता है, सी चेन कॉम्प्राइज ऑफ द 31 अमीनो एसिड्स
and finally we get the insulin, which has two chains, chain A and chain B. Chain A comprises of 21 amino acids, chain B comprises of 30 amino acids, total 51 amino acids. And हम सबको पता है insulin में 51 amino acids होते हैं. So this is the activated insulin. ठीक है. So moving towards our next page. सो लेट्स डिस्कस द फंक्शन ऑफ द इंसुलिन. हमने इंसुलिन डिस्कस कर लिया. सो फंक्शन, आपको एक चीज़ याद रखनी है. बिफोर इट स्टार्ट मैं आपको एक चीज़ ट्रिक बता देता हूँ. कैसे आपको, बहुत सारे फंक्शन हैं तो आपको कैसे याद करना है. आपके घर में जो गैस होती है, जिससे हमारे घर में जो खाना वाना बनता है, तो वो किस चीज़ से, LPG होती है वो गैस. तो आपको हमेशा याद रखना है LPG. जब भी इंसुलिन और ग्लूकोज आए तो आपको याद रखना LPG. एंड इंसुलिन हमेशा याद रखना, इंसुलिन हमेशा कर रहा था जेनेसिस होता है, मतलब बेटा फॉर्मेशन. किसी चीज़ का फॉर्मेशन को बोलते हैं जेनेसिस. ठीक है, जेनेसिस इज कॉल्ड फॉर्मेशन. सो वेर इज, वेट अ मिनट, या सम टेक्निकल इशूज अकर्ड. सो लेट्स एनीवे कमिंग बैक टू दिस. सो LPG, जब भी इंसुलिन ग्लूकागोन आए तो आपको LPG याद रखना है. सो LPG एंड जब इंसुलिन आए तो आपको जेनेसिस याद रखना है. जेनेसिस मीन्स फॉर्मेशन. बट LPG, इन LPG एल डिनोट्स लिपो, पी डिनोट्स प्रोटियो, एंड जी डिनोट्स ग्लाइको. कन्फ्यूज बच्चे कहाँ पर होते हैं, ग्लाइको को ग्लूको लिख देते हैं. ग्लाइको. सो फंक्शंस ऑफ द इंसुलिन, इंसुलिन एक्ट्स अपॉन द लिवर सेल्स. यू हैव टू रिमेंबर दिस. इंसुलिन एंड ग्लूकागोन बोथ एक्ट्स अपॉन द लिवर सेल्स. बेटा लिवर सेल्स को बोलते हैं हिपेटोसाइट्स. हिपेटोसाइट्स आर कॉल्ड एज द लिवर सेल्स. सो इंसुलिन एक्ट्स अपॉन द लिवर सेल्स एंड परफॉर्म द फॉलोइंग फंक्शंस जो मैं आपको बताने वाला हूँ. इंक्रीज द ग्लाइकोजेनेसिस. देखो बेटा आगे ना ग्लाइको, इनके बीच में, इन तीनों के बाद में लगाना है बेटा आपको जेनेसिस मीन्स फॉर्मेशन. ठीक है, चलो. इंसुलिन एक्ट्स अपॉन द लिवर सेल्स हिपेटोसाइट्स इंक्रीजेस द ग्लाइकोजेनेसिस. बेटा ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजन का बनना, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है. अगर मेरी बॉडी में ग्लूकोज है, मतलब मेरा ग्लूकोज हाई है, तो मैं क्यों ना मैं उस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दूं. मेरी बॉडी का ग्लूकोज भी कम हो जाएगा और ये मेरी बॉडी के लिए बेनिफिशियल है. मान लो किसी, लेट्स सपोज अ पर्सन कॉल्ड अमित, नेम्ड अमित, हैज़ हाई ग्लूकोज लेवल इन द ब्लड, सफरिंग फ्रॉम द एक्यूट हाइपरग्लाइसीमिया. आई एम नॉट सेइंग क्रोनिक हाइपरग्लाइसीमिया. लेट्स से आई एम सफरिंग फ्रॉम द एक्यूट. एक्यूट मीन्स फॉर द शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम, फॉर द शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ द टाइम यू कैन सी. सो लेट्स कंसिडर दिस, आई एम सफरिंग फ्रॉम द एक्यूट हाइपरग्लाइसीमिया. सो वट इज़ द कंडीशन, हाइपरग्लाइसीमिया. ग्लूकोज लेवल इन योर बॉडी इज हायर देन नॉर्मल. सो वट शुड वी डू, क्या करें हम, क्यों ना उस ग्लूकोज को कैसे भी करके किसी काम में लगाया जाए. तो बीटा सेल्स से आएगा इंसुलिन. इंसुलिन बोलेगा क्यों ना मैं इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दूं. एंड ग्लाइकोजन इज अ स्टोर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी. सो दैट्स अ वेरी गुड, बॉडी से वेरी गुड, ये जो हम चाहते हैं करो. फंक्शन है परफॉर्म द ग्लाइकोजेनेसिस. ग्लाइको बेटा ग्लूको मत लिख देना, ग्लूको इज रॉन्ग. इट इज़ GLYCO, ग्लाइकोजेनेसिस, फॉर्मेशन ऑफ ग्लाइकोजन. सो इंक्रीजेज द ग्लाइकोजेनेसिस. जेनेसिस मीन्स फॉर्मेशन, ग्लूकोज टू ग्लाइकोजन. ठीक है, एंड ग्लाइकोजन इज द स्टोर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी. इंक्रीज द लिपोजेनेसिस, लिपिड्स फॉर्मेशन, फैट्स फॉर्मेशन. इंक्रीजेज द, एल आ गया, जी आ गया और पी बी अब आ गया. इंक्रीज द प्रोटियोजेनेसिस, फॉर्मेशन ऑफ द प्रोटीन फ्रॉम द अमीनो एसिड्स. बेटा प्रोटीन बने होते हैं अमीनो एसिड से. अमीनो एसिड से
अगर प्रोटीन्स बना रहा हूँ मैं तो फॉर्म कर रहा हूँ ना, तो बेटा जेनेसिस आना चाहिए। और क्या फॉर्म कर रहा हूँ? प्रोटीन तो आना चाहिए बेटा, प्रोटियोजेनेसिस, प्रोटियोजेनेसिस। सो इंक्रीज द लिपोजेनेसिस, इंक्रीज द प्रोटियोजेनेसिस, सो इंक्रीज द सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज। बेटा यही तो था, देखो इस सेकेंड पॉइंट को आप समझ सकते हो, मैंने आपको बताया था प्रमोट द ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजन का बनना किससे बन रहा था? ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बन रहा था, तो ग्लूकोज जा रहा है ना, तो प्रमोट कर रहा है ग्लूकोज का अपटेक। अगर ग्लूकोज का प्रमोट, अगर मान लो कि ये किसी चीज़ से किसी चीज़ को बनना हो, तो उस चीज़ को पहले ख़त्म होना पड़ेगा ना वहाँ से, तभी तो वहाँ पर बनेगी ना वो चीज़। होता है ना ऐसा, जब जब भी घर बनता है तो पहले सीमेंट में पानी डलता है, तो सीमेंट ख़त्म होता है ना तभी घर बनता है ना। तो ऐसे ही जब इंसुलिन हमारी बॉडी, सॉरी जब ग्लूकोज हमारी बॉडी में था, जब हमें ग्लाइकोजन बनाना था, तो इंसुलिन ग्लूकोज को ख़त्म करेगा ना, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बन रहा है। आप समझो ग्लाइकोजन बनाना है, ग्लाइकोजन बनता है ग्लूकोज से, इंसुलिन ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बना रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ ना कि अपटेक कर रहा है, ले रहा है ग्लूकोज को। सो द पॉइंट इज इंसुलिन प्रमोट्स द अपटेक ऑफ द सेलुलर अपटेक ऑफ द ग्लूकोज, दैट्स योर पॉइंट। इंसुलिन इनहिबिट द, ये बेटा आपको ये याद करने है, आपको BDC एक बुक है, BD84, उसमें भी एक पॉइंट दे रखा है। इंसुलिन इनहिबिट्स द ब्रेक डाउन ऑफ द मसल प्रोटीन कॉल्ड एज क्रिएटिनिन। इसका एक एक्सप्लेनेशन मैं अभी, मेरे को पता है इसकी एक्सप्लेनेशन, बट दैट इज़ योर फ्रॉम आउट ऑफ सिलेबस, ये भी पॉइंट आपका आउट ऑफ सिलेबस है, सो आप इसको छोड़ सकते हो, छोड़ना हो तो। इंसुलिन देखो आप ऐसा याद करो, इंसुलिन एक अच्छा बॉय है, इंसुलिन इज़ अ गुड कॉप एंड ग्लूकागॉन इज़ अ बैड कॉप, आप ऐसा याद करो। सो ये ऐसी ऐसी चीज़ें करते हैं जो हमेशा एक अच्छा, वो जो डोरेमोन में वो कौन सा कैरेक्टर होता है जो सिर्फ पढ़ता रहता है, कुछ गलत काम नहीं करता, आई डोंट रिमेम्बर नेम, मे बी डोरेमोन, शिजुका, शिनचैन, नोबिता, डेकी सुकी, या सो इंसुलिन इज़ अ डेकी सुकी, सारे अच्छे काम करेगा, सब सब चीज़ बनाएगा बॉडी का, एक्सेस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करेगा, मसल के प्रोटीन क्रिएटिन को ब्रेक डाउन होने से बचाएगा। दस किसी भी चीज़ को बनाना इज एनाबॉलिज्म, किसी भी चीज़ का टूटना इज कैटाबॉलिज्म, और एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म को हम जब जोड़ दें तो उसको बोलते हैं मेटाबॉलिज्म। तो इंसुलिन किसी चीज़ को बना रहे हैं ना, देखो प्रोटीन्स को वो बना रहा है, लिपिड्स को वो बना रहा है, LPG और ग्लाइकोजन को वो बना रहा है। सो दस इंसुलिन इज कॉल्ड एज एनाबॉलिक हार्मोन। द नेक्स्ट इज दस इंसुलिन इज कॉल्ड एज एनाबॉलिक हार्मोन, इट इज़ द फेवर्स द फॉर्मेशन ऑफ द लार्जर मॉलिक्यूल्स। बेटा लार्जर मॉलिक्यूल्स में क्या हो गए? लार्जर मॉलिक्यूल्स में हो गए प्रोटीन्स, देन लिपिड्स, देन योर LPG, ग्लाइकोजन। बेटा इट इज़ ग्लाइकोजन, ठीक है बेटा। दस इंसुलिन इज कॉल्ड एज हाइपोग्लिसेमिक। बेटा हाइपोग्लाइसेमिक, इट लोअर्स द ब्लड ग्लूकोज लेवल। क्यों ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम कर रहा है? जैसे ही ब्लड ग्लूकोज लेवल आया उसने उसको ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर दिया। सो इंसुलिन इज कॉल्ड एज द हाइपोग्लाइसेमिक हार्मोन, इट लोअर्स द ब्लड ग्लूकोज लेवल। सो लेट्स डिस्कस द डिसऑर्डर्स रिलेटेड विद द इंसुलिन। सो द डिसऑर्डर, वट इज इफ द इफ इन माई बॉडी लाइट से आई एम सफरिंग फ्रॉम द हाइपरग्लाइसीमिया एंड लेट्स सपोज द इन माई बॉडी इंसुलिन इज नॉट, उतना बन नहीं रहा इंसुलिन, किसी की बॉडी में इंसुलिन ना बने, ग्लूकोज का लेवल बढ़े, उसको क्या बोलते हैं? बोलते हैं ना शुगर हो गई, लेमन टर्म में शुगर हो गई। सो इन बायोलॉजी एंड मेडिकल साइंस इट इज़ कॉल्ड एज डायबिटीज, एंड इफ इट अकर्स ड्यू टू द ADH डेफिशिएंसी दैट इज़ नॉट अवर पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, देन इट इज़ कॉल्ड एज डायबिटीज इंसिपिडस, बट वो हमें डिस्कस ही नहीं करना बिकॉज दैट्स नॉट अवर प्रायरिटी हियर। सो डिसऑर्डर हाइपोसिक्रीशन ऑफ द इंसुलिन, हाइपोसिक्रीशन ऑफ द इंसुलिन कॉजेज द डायबिटीज। सो डायबिटीज आर ऑफ टू टाइप, डायबिटीज इंसिपिडस एंड डायबिटीज मेलाइटिस। सो डिसऑर्डर ऑफ द इंसुलिन कॉजेज द डायबिटीज मेलाइटिस, सो दैट्स इज अ पॉइंट।
आपको नाम याद करना है, डायबिटीज़ मेलाइटिस को एब्रीवेशन है उसकी DM, इट इज़ नॉट डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ऑफ योर IAS ऑफिसर, इट इज़ डायबिटीज़ मेलाइटिस एंड DM इज़ ऑल्सो ऑफ टू टाइप्स. सो लेट्स से टाइप वन, बेटा टाइप वन क्या होता है, टाइप वन इज़ IDDM. टाइप वन और जुवेनाइल ऑनसेट, इसको जो बोलते हैं जुवेनाइल ऑनसेट या फिर टाइप वन इंसुलिन, टाइप वन डायबिटीज मेलाइटिस या फिर जुवेनाइल ऑनसेट डायबिटीज मेलाइटिस या फिर IDDM. व्हाट इज़ IDDM? इट इज़ इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटिस, मतलब आपको इंसुलिन पे ही डिपेंड होना पड़ेगा, इंसुलिन को इतनी ही मतलब उसकी मात्रा कम हो गई कि आपको इंसुलिन पे ही डिपेंड होना पड़ेगा अगर आपको सर्वाइव करना है तो. लेट्स डिस्कस दिस केस. सो व्हाट हैपन इन दिस केस. सो इन दिस केस देर इज़ द डिस्ट्रक्शन ऑफ द बीटा सेल्स. बेटा इंसुलिन बनाता है बीटा सेल्स. सो अभी रात के बज चुके हैं 2:30, मतलब 2:30 बज चुके हैं, मतलब सुबह के 2:30 बज चुके हैं और मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही है. सो प्लीज़ इग्नोर माई आइज़, बहुत मतलब काफ़ी नींद आ रही है तो प्लीज़ इग्नोर दिस. यू जस्ट मतलब जो मैं बोल रहा हूँ उस पर आप ध्यान दो, बोलूँगा कुछ गलत नहीं, बोलूँगा मैं सब कुछ सही. सो कहाँ था मैं हाँ, पैनक्रियाज में इंसुलिन कौन बनाता है? पैनक्रियाज के जो एंडोक्राइन पार्ट होता है, एंडोक्राइन पार्ट दैट इज़ आईलेट्स ऑफ लैंगरहंस, उसके जो चार सेल्स हैं दैट इज़ बीटा सेल्स, वो इंसुलिन बनाते हैं. सो इन दिस केस डायबिटीज़ मेलाइटस के दो टाइप, टाइप वन इट इज़ कॉल्ड एज जुवेनाइल ऑनसेट, बचपन से ही होगी, आपने सुना होगा डायबिटीज़ बचपन से होती है, किसी किसी को बहुत बचपन से ही हो जाती है, किसी किसी को एज में जाकर होती है, सो बचपन से ही हो गई. सो उसमें क्या केस हुआ कि इंसुलिन बना कौन रहा है, इंसुलिन बना रहे बीटा सेल्स बना रहे हैं और बीटा सेल्स ही डिस्ट्रक्ट हो गए. सो देर इज़ डिस्ट्रक्शन ऑफ द बीटा सेल्स इन द जुवेनाइल ऑनसेट डायबिटीज़ मेलाइटिस और IDDM. IDDM स्टैंड्स फॉर इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ मेलाइटिस. सो वही लिखा है, कॉज ड्यू टू द डिस्ट्रक्शन ऑफ द बीटा सेल्स ऑफ द पैनक्रियाज दस इंसुलिन इज नॉट सिंथेसाइज ऑन द बॉडी. बेटा अगर बीटा सेल्स ही नहीं बचेंगे तो इंसुलिन कहाँ से बनेगा, बीटा सेल्स ही तो इंसुलिन बनाते हैं ना. अफेक्ट्स द यंगर पीपल हेंस कॉल्ड, बेटा जल्दी हो रहा है तो अफेक्ट्स द यंगर पीपल हेंस कॉल्ड द जुवेनाइल ऑनसेट डायबिटीज मेलाइटिस दैट इज IDDM. बेटा IDDM जुवेनाइल. पर्सन हैज़ टू टेक इंसुलिन इंजेक्शन बिफोर द मील टू नॉर्मलाइज द ग्लूकोज लेवल. सो पर्सन हैज़ टू टेक इंसुलिन इंजेक्शन बिफोर द मील टू मेंटेन द नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल, दैट्स कॉल्ड IDDM इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस. सो विद दिस वी हैव कंप्लीटेड दिस पेज. सो मूविंग फॉरवर्ड टू आवर नेक्स्ट पेज. नो यस. सो द टाइप टू, सो सेकेंड टाइप ऑफ द डायबिटीज इट इज कॉल्ड एज इफ यू आर नॉट एबल टू सी ड्यू टू द स्क्रीन. सो लेट मी रब फॉर यू एंड राइट वट एवर इज रिटन देन written there. So written is type 2 DM, that is diabetes mellitus or maturity onset. It is called as NIDDM. You can say NIDDM. NIDDM non insulin dependent diabetes mellitus NIDDM. So in this case
देर इज बीटा सेल्स आर देयर बट दे आर नॉट प्रोड्यूसिंग इनफ इंसुलिन, ठीक है, और देर इज डाउन रेगुलेशन ऑफ द इंसुलिन रिसेप्टर. सो लेट्स से दिस इज योर सेल, दिस इज सेल बाय रॉबर्ट हुक, ठीक है, चलो दिस इज योर इंसुलिन रिसेप्टर, दिस इज योर इंसुलिन रिसेप्टर. इंसुलिन यहाँ पर आके बाइंड होता है, इंसुलिन रिसेप्टर. सपोज इन योर बॉडी द ग्लूकोज लेवल्स आर हाई एंड हेयर कम्स द इंसुलिन एंड इट गेट्स बाइंड टू देम, इट गेट बाइंड टू देम. सो दिस इज बाइंडिंग, बाइंडिंग. वट इज डाउन रेगुलेशन? रिसेप्टर हिडन विद इन द सेल. तो केस कंडीशन टू, दिस इज योर सेल, केस टू, दिस इज सेल एंड सपोज दिस इज योर, दिस इज योर सेल एंड दिस इज योर रिसेप्टर. This is your insulin with the green. Insulin आया but मिला ही नहीं कहीं. Receptor तो होना चाहिए ना कहीं किसी चीज़ पर bind करने के लिए, receptor ही नहीं है. So देखो पहले केस में insulin आया, insulin ने bind करा, ये आपका receptor है जो मैंने अब जो मैंने green से mark कर दिया. ये आपका receptor था और ये आपका insulin आया, insulin ने आके bind कर दिया तो जो glucose का level है वो ठीक रहा. इस सेकेंड केस में क्या हुआ, जो रिसेप्टर है वो सेल मेम्ब्रेन के अंदर चला गया, इंसुलिन बाहर से ही वापस चला गया क्योंकि भाई रिसेप्टर ही नहीं मिल रहा. सो वही लिखा है कॉज ड्यू टू द डेफिशिएंट सिक्रीशन. बेटा बीटा सेल्स हैं बट उतने इफेक्टिवली सिक्रीट नहीं कर रहे इंसुलिन जितना वो पहले करते थे. सो कॉज ड्यू टू द डेफिशिएंट सिक्रीशन ऑफ द इंसुलिन और द डाउन रेगुलेशन ऑफ द इंसुलिन रिसेप्टर. देखो बेटा ये था, ये केस था केस टू. केस टू इज दिस, केस टू इज़ द डाउन रेगुलेशन. मेरा जो आपको केस टू समझाया मैंने वो था आपका डाउन रेगुलेशन ऑफ द इंसुलिन रिसेप्टर. सो केस टू इज़ योर डाउन रेगुलेशन ऑफ द इंसुलिन, केस टू इज़ योर डाउन रेगुलेशन ऑफ द इंसुलिन रिसेप्टर. सो कॉज टू द डेफिशिएंट सिक्रीशन ऑफ द इंसुलिन ऑफ द डाउन रेगुलेशन ऑफ द इंसुलिन रिसेप्टर. द रिसेप्टर हाइड विद इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन. हेंस यहाँ लिखा है बेटा हेंस, अगर आपको नहीं दिख रहा तो यहाँ लिखा है हेंस, HENCE, हेंस. इंसुलिन इज नॉट एबल टू बाइंड विद दैम. जनरली इफेक्ट द मिडल एज पीपल, बच्चों को नहीं होती ये. दैट इज कॉल्ड एज मैच्योरिटी ऑन सेट DM. पर्सन हैज़ टू टेक इंसुलिन लाइक एक्शन ड्रग्स. यहाँ बेटा लिख लो ड्रग्स. बेटा इंसुलिन ही नहीं लेना पड़ रहा, उनके जैसे ड्रग्स लेने पड़ रहे हैं. पर्सन हैव टू टेक इंसुलिन लाइक एक्शन ड्रग्स अपॉन द बॉडी, हेंस कॉल्ड एज NIDDM, नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट. बेटा देखो उसको इंसुलिन पे डिपेंड नहीं होना पड़ा, नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट, ठीक है बेटा. चलो नेक्स्ट, सिम्टम्स ऑफ DM. बेटा जब भी DM आ जाए, DM अगेन आई एम सेइंग DM इज नॉट योर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट. कहीं आप IAS इंस्पायर हो तो आप DM जब भी, क्योंकि मोस्ट ऑफ द डॉक्टर्स आगे जाके UPSC करते हैं, मैं भी करूँगा. मोस्टली DM को यही मतलब होता है जब भी नाम आता है DM. सो DM is district magistrate, district magistrate जो IAS officer, but आप doctor बनने वाले हो तो for you the DM is diabetes mellitus. तो जब भी DM आए तो आपको तीन चीज़ हमेशा याद रखनी है, जैसे मैंने आपको बताया था ना insulin और glucagon आए तो आपको दो LPG याद रखना है. जब ADH आए तो उसके साथ oxytocin आता ही आता है. तो जब भी DM के symptoms आए तो तीन चीज़ आपको याद रखनी है, वो है polyuria. देखो तीन पॉली याद रखने, पॉलीयूरिया, पॉलीफाजिया, पॉलीफाजिया एंड पॉलीडिप्सिया, पॉलीडिप्सिया. देखो बेटा पॉलीयूरिया, यूरिया मतलब टॉयलेट, सुसु, ज़्यादा टॉयलेट आ रहा है तो आपको पता ही होगा कि डायबिटीज़ में ज़्यादा टॉयलेट आता है, ज़्यादा सुसु आता है तो पॉलीयूरिया. पॉलीफाजिया ज़्यादा भूख लगती है, ठीक है, तो पॉलीफाजिया. फाजिया इज़ एक्सेसिव हंगर, पॉली इज़ एक्सेसिव, फाजिया इज हंगर. पॉलीडिप्सिया, पॉलीडिप्सिया, पॉली इज एक्सेसिव, डिप्सिया इज थर्स्ट, सो ज़्यादा प्यास लगी. तो तीन पॉली आपको याद रखें, पॉली यूरिया, पॉलीडिप्सिया, पॉलीफाजिया.
तो बेटा जब हम जब बच्चे होते हैं, जब हम भी बोल देते थे, तो जब हम मम्मी को बोलते थे मम्मी सुसु आई है, सुसु ये बोलते थे ना, सुसु, तो आपको सुसु से याद क्या रखना है बेटा? सुसु से आपको याद रखना है सूर्या, ग्लाइको सूर्या, एक आपको याद रखना है ग्लाइको या ग्लूको सूर्या, ग्लूकोज इन यूरिया, ग्लूकोज इन यूरिन। सुसु को क्या बोलते हैं बेटा? टॉयलेट, टॉयलेट इज यूरिन, सो ग्लूकोज इन यूरिन इज ग्लूकोसूरिया, ग्लूकोसूरिया, कीटोनूरिया। अब आप बोलोगे कीटोनूरिया, अब तो हम गैस कर सकते हैं, कीटोन इन यूरिया, यूरिन कीटोनूरिया, सो वही है ग्लूकोसूरिया। बेटा ग्लाइको या ग्लूको एक ही बात है, और ग्लूको देखो लिखा है, ग्लाइको और ग्लूको, ग्लूकोज एंड बेटा यूरिया नहीं है, यूरिन लिखो, यूरिन, सूर्या, ठीक है, सुसु स से सुसु, कीटोनूरिया, पॉलीयूरिया, पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया। हाँ, डायबिटीज़ वालों का वेट बहुत जल्दी लूज होता है, सो लॉस इन बॉडी वेट, हीलिंग कैपेसिटी उनकी कम हो जाती है, हाइपरग्लाइसीमिया, अगर इंसुलिन इफेक्टिवली काम नहीं कर रहा है तो उनकी बॉडी का ग्लूकोज का लेवल काफ़ी ज़्यादा रहेगा, जो मैंने आपको एक्यूट हाइपरग्लाइसीमिया समझाया था, सो हाइपरग्लाइसीमिया, इंक्रीज इन ब्लड ग्लूकोज लेवल। सो दिस इज़ या दैट्स ऑल वी डन। सो एक बार दोबारा ले लेते हैं, ग्लूकोसूरिया, ग्लाइकोसूरिया, ग्लूकोसूरिया, ग्लाइकोसूरिया एक ही बात है, कीटोनूरिया, देन पॉलीयूरिया, पॉलीफाजिया, पॉलीडिप्सिया, देन हीलिंग कैपेसिटी गेट लो, देन लॉस इन बॉडी वेट एंड हाइपरग्लाइसीमिया। सो हम बात करते हैं ग्लूकागॉन की, एक सेकेंड, तो हम इंसुलिन हम डन कर चुके हैं, इंसुलिन इज डन डन। अब हम बात करेंगे ग्लूकागॉन की, सो ग्लूकागॉन इज ऑल्सो पेप्टाइड हार्मोन, कौन सा पेप्टाइड? लार्ज पेप्टाइड, स्मॉल पेप्टाइड, इट इज लार्ज पेप्टाइड हार्मोन, सो मेड अप ऑफ 29 अमीनो एसिड। बेटा ये अगर आपको विजिबल नहीं है तो ये लिखा है 29 अमीनो एसिड्स, 29 अमीनो, बेटा ए ए, जब भी ऐसा लिखा हो ना ए स्लैश ए, इट इज, इट डिनोट्स अमीनो एसिड्स इफ़ यू आर नॉट अवेयर ऑफ दिस, बट मोस्टली आपको पता ही होगा, बट फिर भी ए इज अमीनो एसिड, ठीक है। सो मेड अप ऑफ 29 अमीनो एसिड सिक्रीटेड बाय, बेटा मैंने आपको चार सेल्स से, अल्फा, बीटा, गामा और एक था बेटा एफ सेल्स, ये सेल्स कर रहे हैं बेटा ग्लूकागॉन, ग्लूकागॉन, बीटा सेल्स कर रहे थे बेटा इंसुलिन, ठीक है। चलो पेप्टाइड हार्मोन 29 अमीनो एसिड सिक्रीटेड बाय द अल्फा सेल्स, अल्फा सेल्स कर दिए पैनक्रियाज, अल्फा सेल्स की क्या होती है बीटा सेल्स से बेटा 65%, इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, फ्री फंड में पढ़ा रहा हूँ, 15%। फंक्शन, ग्लूकागॉन इज एंटागोनिस्टिक टू द इंसुलिन, बेटा उल्टा काम करने वाला, टी सी टी एंड पी टी एच उल्टा काम कर रहे थे, ग्लूकागॉन इज, ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन भी उल्टा काम करेंगे। एक्शन, इट ऑल्सो एक्ट्स अपॉन द लिवर सेल्स, सो लिवर सेल्स को हम बोलते हैं बेटा हिपेटोसाइट्स, हिपेटोसाइट्स, हिपेटोसाइट्स बोलते हैं, बोलते हैं। सो परफॉर्म दिस फॉलोइंग फंक्शन, बेटा इंसुलिन और ग्लूकागॉन में आपको क्या याद रखना है? एलपीजी, बट इन केस ऑफ द ग्लूकागॉन आपको लेसेस लगाना है, लेसेस मतलब होता है बेटा ब्रेक डाउन, ब्रेक डाउन, उल्टा जो भी आप सुन, ब्रेक डाउन। तो देखो इट एक्ट्स अपॉन द लिवर सेल्स, लिवर सेल्स को बेटा बोलते हैं हिपेटोसाइट्स, हिपेटोसाइट्स, जैसे कि इंसुलिन ने एक्ट किया था, एंड कॉजेज द ग्लाइकोजेनेसिस, बेटा उसने करा था, उसने करा था ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजन का फॉर्मेशन, ग्लाइकोजेनेसिस, जेनेसिस इज फॉर्मेशन, ग्लाइकोजेनेसिस, सो इंक्रीजेस ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस आ गया ना बेटा, देखो लेसिस, लेसिस क्या, ब्रेक डाउन, और लाइसिस, बेटा लेसिस और लाइसिस एक ही बात है, लेसेस या लाइसेस एक ही बात है, जब भी लेसेस लिखाओ या लाइसेस लिखाओ, और अब कर देता हूँ एक बार, लेसेस या फिर लाइसेस, एल आई एस आई एस,
और LASES मीन्स ब्रेक डाउन, ठीक है. फंक्शन ग्लूकागॉन इज एंटागोनिस्टिक टू द इंसुलिन, ठीक है ये पढ़ लिया. इंक्रीज ग्लाइकोजेनेसिस, ठीक है. इंक्रीज लिपोलेसिस, इंक्रीज प्रोटियोलिस. बेटा एलपीजी के आगे आपको एलपीजी के आगे क्या लगाना है बेटा, लेसिस लगाना है. या कभी अगर लाइसिस लिखा हो तो भी कंफ्यूज मत होना, लाइसिस या लेसिस, ठीक है. ग्लाइकोजन लेसिस, ग्लाइकोजन लाइसिस, ठीक है. एक फंक्शन और इसका बेटा जो स्टार मारो, इट इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट. इट इंक्रीजेज द ग्लाइकोनियोजेनेसिस. बेटा ये भी एक चीज, एक टाइप का जेनेसिस ये भी करता है, ग्लाइको ग्लूको नियोजेनेसिस. बेटा ग्लूकोज का फॉर्मेशन, ग्लूकोज का फॉर्मेशन इंक्रीज ग्लूकोनियोजेनेसिस, फॉर्मेशन ऑफ द ग्लूकोज फ्रॉम द अमीनो एसिड्स एंड फैट्स. बेटा आपको लगता होगा कि ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनता है, ब्रेक डाउन कर दो ग्लाइकोजन इंटू ग्लूकोज, दैट इज ग्लाइकोजन लेसिस. बट इट इज़ ग्लाइकोनियोजेनेसिस, इट इज़ द फॉर्मेशन ऑफ द ग्लूकोज फ्रॉम द अमीनो एसिड एंड फैट्स. ये बेटा इस लाइन में ही आपको फंसाऊंगा मैं जब आपका आखिरी में टेस्ट लूँगा. फॉर्मेशन ऑफ द ग्लूकोज फ्रॉम द अमीनो एसिड्स एंड फैट्स. इट इनहिबिट्स द सेलुलर अपटेक ऑफ ग्लूकोज. बेटा कैसे कैसे करे, इट इनहिबिट्स द सेलुलर अपटेक ऑफ द ग्लूकोज. क्यों? क्योंकि एंटागोनिस्टिक है. इट प्रमोट्स द ब्रेक डाउन ऑफ द मसल प्रोटीन क्रिएटिन. बेटा ये भी एंटागोनिस्टिक काम कर रहा है. देखो ये बेटा एंटागोनिस्टिक को मैं ए से मार्क कर दूँ, ये ए करा, ये भी ए, ये भी ए, ये नहीं था, ये ए, ये ए. दस ग्लूकागॉन इज अ कैटाबॉलिक हार्मोन. ग्लूकागॉन इज अ कैटाबॉलिक हार्मोन, ठीक है. कैटाबॉलिक जैसे जो छोटे छोटे कंपाउंड का फॉर्मेशन करे उसको बोलते हैं कैटाबॉलिक हार्मोन, या फिर जो तोड़ने का काम करे उसको बोलते हैं कैटाबॉलिक हार्मोन. सो ग्लूकागॉन इज कैटाबॉलिक हार्मोन एंड हाइपरग्लाइसेमिक. बेटा उसने ग्लूकोज का लेवल बढ़ा दिया. कैसे ग्लूकोज का लेवल बढ़ा दिया? पहली बात उसने ग्लूकोनियोजेनेसिस करा, ये हमारे लिए नया टर्म था. ग्लूकोनियोजेनेसिस है तो बेटा ग्लूकोज का फॉर्मेशन ना, ठीक है. फिर उसने करा ग्लाइकोलाइसिस और ग्लाइकोजेनेसिस, एक ही बात है. ग्लाइकोलाइसिस बोल दो या ग्लाइकोजेनेसिस बोल दो. ग्लाइकोजन तो ग्लूकोज में कन्वर्ट करा, ठीक है. फिर उसने क्या करा, ये काम करके उसने बेटा ग्लूकोज का लेवल बढ़ा दिया. सो दस ग्लूकागॉन इज अ कैटाबॉलिक हार्मोन एंड हाइपर ग्लाइसेमिक. बेटा ये लिखा है हाइपर ग्लाइसेमिक हार्मोन. इंक्रीज द ब्लड ग्लूकोज लेवल. नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल, जो बेटा नॉर्मल जो ब्लड ग्लूकोज का जो लेवल होता है, ऐसा नहीं कह सकता कि मैं सिर्फ वो इंसुलिन मेंटेन करता है. आप कह दो कि जो इंसुलिन ब्लड ग्लूकोज का लेवल कम करता है, बट मेंटेन करने की बात कर रही है बेटा, कम करने की बात नहीं कर रही. इस बात पे भी मैं आपको फंसाऊंगा. बेटा नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल इज लोअर बाय ऑप्शन ए ग्लूकागॉन, ऑप्शन बी सोमैटोस्टेटिन, ऑप्शन बी पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, ऑप्शन डी इंसुलिन. आंसर इज इंसुलिन. नॉर्मल ग्लूकोज लेवल इज मेंटेन्ड बाय, बेटा अंडरलाइन मेंटेन्ड, मेंटेन्ड इट इज़ कलेक्टिवली बाय द एक्शन ऑफ द पैन ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन. सो नॉर्मल ब्लड ग्लूकोज लेवल आर मेंटेन बाय द कलेक्टिव, बेटा इट इज़ रिटन एज कलेक्टिव, कलेक्टिव एक्शन, बेटा इट इज़ एक्शन ACTION ऑफ द ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन. सो चलो एक बार हम दोबारा ले लेते हैं इसको, क्योंकि ये थोड़ा पूछा जाता है, पेपर में भी पूछते हैं इसको. सो एक बार हम डिफरेंस दोबारा देख लेते हैं इनका. सो एक बार ले लेते हैं दोबारा. पहला मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर इंसुलिन को, और यहाँ लिख रहा हूँ बेटा मैं ग्लूकागॉन को. ये लिखा इंसुलिन और ये लिखा ग्लूकोन. तो बेटा पहला पॉइंट था हमारा, पहला पॉइंट एल पी जी, इसके पीछे बेटा कर दो जेनेसिस, दैट इज लिपोजेनेसिस. बेटा जेनेसिस इज फॉर्मेशन, जेनेसिस इज फॉर्मेशन. देन पी स्टैंड्स फॉर प्रोटियोजेनेसिस,
जी स्टैंड्स फॉर बेटा, इट इज़ ग्लाइकोजेनेसिस और ग्लूकोजेनेसिस, इट इज़ बेटा ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस। देन इंसुलिन एनाबॉलिक हार्मोन प्रमोट सेलुलर ग्लूकोज अपटेक प्रमोट्स। देन हमने क्या पढ़ा, बीटा सेल्स 65% इन वॉल्यूम। यहाँ पर हमने पढ़ा बेटा LPG लेसेस और लाइसेस। बेटा लेसेस और लाइसेस एक ही बात है, इसको बोलते हैं बेटा ब्रेक डाउन, ब्रेक डाउन। एल स्टैंड फॉर लिपो लेसेस, बेटा लिपो लेसेस या लिपो लाइसेस कभी लिखा हो तो घबराना मत, एक ही बात है। पी फॉर प्रोटियोलाइसिस और प्रोटियोलेसिस, प्रोटियोलेसिस और प्रोटियोलाइसिस। एंड जी स्टैंड्स फॉर ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। अदर देन दिस देर इज अ न्यू फंक्शन विच इज आई एम राइटिंग विद द रेड, ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लूको नियोजेनेसिस, फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज, फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज फ्रॉम अमीनो एसिड्स एंड फैट्स, ठीक है। चलो ये था, और फिर था अगला पॉइंट, ये था बेटा अल्फा सेल्स से जो थे बेटा 15%, और ये इनहिबिट करता है सेलुलर अपटेट ऑफ ग्लूकोज को, और ये एक चीज़ को और सेलुलर अपटेक ग्लूकोज का, सेलुलर ग्लूकोज अपटेक, और ये बेटा एक चीज़ को इनहिबिट भी करता है, इनहिबिट ब्रेक डाउन ऑफ, ब्रेक डाउन ऑफ मसल प्रोटीन, मसल प्रोटीन, ठीक है। क्रिएटिनिन, CREATNINE, और ये करता है बेटा प्रमोट ब्रेक डाउन। चलो ये थे बेटा कुछ डिफरेंस। सो बात आती है सोमैटोस्टेटिन, सोमैटोस्टेटिन इज बाय गामा और डेल्टा सेल्स, ठीक है। सो ये दोनों पे काम करता है, इनहिबिट द अल्फा सेल्स एंड बीटा सेल्स ऑफ आइलेट्स एंड लिंगरहेंस, ऑफ आइलेट एंड लिंगरहेंस, दस इनहिबिटिंग द सिक्रीशन ऑफ द ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन। सो बेटा इंसुलिन और ग्लूकागॉन को कब बताएगा कि तुम्हारा काम बस हो गया? सो वो काम करता है सोमैटोस्टेटिन। सोमैटोस्टेटिन इज अ हार्मोन रिलीज बाय गामा और डेल्टा सेल्स। सोमैटोस्टेटिन इज अ हार्मोन रिलीज बाय द गामा और डेल्टा सेल्स, सोमैटोस्टेटिन, एंड इनहिबिट, इनहिबिट द रिलीज ऑफ ग्लूकागॉन एंड इंसुलिन। सो विद दिस वी कंप्लीटेड दिस पेज ऑल्सो, मूविंग फॉरवर्ड द नेक्स्ट पेज। नेक्स्ट इज पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, बेटा हाइपोथैलेमस हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, सो इसको हम रबी कर दो जिससे आप कन्फ्यूज ही ना हो। सो पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, सो फंक्शन इज फंक्शन ऑफ द पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड। सो फर्स्ट ऑफ ऑल पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड इज रिलीज बाय द एफ सेल्स ऑफ आइलेट्स। सो अ लोकल हार्मोन दैट एक्ट्स अपॉन द एसिनार सेल्स। बेटा एक्सोक्राइन को कौन कंट्रोल करेगा, एक्सोक्राइन को कौन कंट्रोल करेगा? एक्सोक्राइन इज कंट्रोल्ड बाय, एक्सोक्राइन इज कंट्रोल्ड बाय, एक्सोक्राइन इज कंट्रोल्ड बाय बेटा एफ पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड, ठीक है। सो अ लोकल हार्मोन सिक्रेटेड बाय द एफ सेल्स ऑफ द आइलेट्स ऑफ लैंगरहेंस, जो कि थे बेटा एंडोक्राइन, दैट एक्ट्स अपॉन द एसिनार सेल्स। एसिनार सेल्स आर द सेल्स ऑफ द एक्सोक्राइन पार्ट, पैनक्रियास, टू इनहिबिट द सिक्रीशन ऑफ द पैनक्रियाटिक जूल्स। तो देखो पैनक्रियास के, पैनक्रियास वॉज अ मिक्सड और हेट्रोक्राइन ग्लैंड, हैज़ द टू पार्ट्स एसिनार सेल्स, सॉरी एक्सोक्राइन पार्ट एंड द एंडोक्राइन पार्ट।
एक्सोक्राइन पार्ट हैज़ द सेल्स कॉल्ड एसिनार सेल्स और एसिनी सेल्स विच सिक्रीट्स द पैनक्रियाटिक जूस एंड एंडोक्राइन पार्ट हैव द सेल्स कॉल्ड आइलेट्स ऑफ लैंगरहंस जिसमें एस साइलेंट है, चार सेल्स हैं, अल्फा बीटा गामा डेल्टा, बीटा 65, अल्फा 15, गामा डेल्टा और एक है एफ सेल। बेटा अल्फा ने करा ग्लूकागॉन, बीटा ने करा इंसुलिन, गामा डेल्टा ने क्या करा बोलो, गामा डेल्टा ने क्या करा, सोमैटोस्टेटिन रिलीज करा। अब देखो अल्फा बीटा तो धड़ाधड़ रिलीज करते रहेंगे ना, कोई तो होगा जब उनको भी रोके, तो वो रोकता है सोमैटोस्टेटिन। और एक और पैन जो एक्सोक्राइन पार्ट है जो 98 से 99% है, वो भी धड़ाधड़ पैनक्रियाटिक जूस एसिनार सेल्स वो भी बनाते जाएंगे, तो उसको भी कोई तो रोकने वाला होगा। उसको कौन रोकेगा? उसको रोकेगा पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड विच इज़ अ लोकल हार्मोन सिक्रेट बाय द एफ सेल्स ऑफ द आइलेट्स ऑफ लैंगरहंस विच इनहिबिट द रिलीज ऑफ द पैनक्रियाटिक जूस। सो विद दिस द क्लास 3 ओवर्स, सो बाय बाय, गुड डे एंड टेक केयर इन दिस सिचुएशन ऑफ कोविड, स्टे होम, स्टे हेल्दी एंड स्टे फिट, बाय बाय, गुड डे एंड टेक केयर, दिस इज विनायक साइनिंग ऑफ। एंड वन मोर थिंग, द नेक्स्ट क्लास विल स्टार्ट विद द हाइपोथैलेमस एंड मुझे 4 क्लास और लगेगी इस चैप्टर को ख़त्म करने के लिए, 3 हो चुकी, 4 क्लास और लगेंगी, मतलब 7 क्लास में ख़त्म, और 8वीं क्लास में 1 घंटे का टेस्ट मैं इसमें वाइट बोर्ड पे टेस्ट करेंगे, हम उसको सॉल्व करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे, 28 ईयर्स के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, एम्स के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, स्टैंडर्ड क्वेश्चंस करेंगे बेसिकली। एनसीईआरटी की आपको लाइंस दूंगा कि ये लाइन से मतलब मीनिंग बताऊंगा, क्या लाइन ज़्यादा मतलब किस लाइन से क्या क्वेश्चन बन सकता है, क्या सिग्निफिकेंस है लाइन की, तो ये बताऊँगा। सो अगेन, स्टे होम, स्टे फिट एंड स्टे हेल्दी, दिस इज़ व्हेन आई कट साइनिंग ऑफ।